भाई साहब कसम से कह रहा हूँ मैं, ये लड़की वाला करेक्टर ना मुझे किसी न किसी दिन मर पाएगा है। भाई साहब जैसे ही जॉन में फंसता हूँ तो गंदी गंदी आवाजें निकालने लगती है। क्या है भाई ये। भाई साहब कल तो बाल बाल बचा मैं। कल मेरे घर वाले मुझे ऐसे घूर रहे थे, ऐसे घूर रहे थे जैसे मैं गंदी पिक्चरें देख रहा हूँ है। भाई साहब सच्ची कह रहा हूँ मैं, किसी दिन जूते पड़ेंगे जूते ये लड़की वाले करेक्टर के। अरे ग्रेना वाले कुछ करो यार।